हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। तो आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि मैंने IKEA से अभी क्या खरीदा। सो लास्ट वीकेंड आई वेंट टू IKEA बिकॉज 2-3 चीज़ें थी जो एसेंशियल थी, जो लेनी थी, और 3-4 चीज़ें उसमें एक्स्ट्रा ही जाती है हमेशा। सो लेट्स गेट स्टार्टेड विथ द हॉल। तो पहली चीज़ जो है वो है ये बॉक्स का कवर। यू कैन सी दिस इज़ द कवर। मैं आपको बॉक्स लास्ट में दिखाऊंगी बिकॉज राइट नाउ इट इज़ फुल ऑफ स्टफ। तो जैसे वो खाली हो जाएगा मैं आपको वो बॉक्स भी दिखाती हूँ। सेकंड थिंग इज दिस सेट ऑफ हैंगर्स। ये करीब आई थिंक दे आर 8 हैंगर्स इन हियर, और नहीं 8 नहीं है, 10 हैंगर्स हैं, और ये था 150 में आफ्टर डिस्काउंट, सो विच इज़ प्रिटी गुड। तो ये हैंगर्स लिए थे, और साथ में एवरी ईयर व्हाट वी डू इज़ वी चेंज आवर फ्लोर द डोर मैट। तो उसके लिए मैंने ये डोर मैट्स लिए हैं। ये काफ़ी अच्छे डोर मैट्स हैं। ये दिस इज़ हाउ इट लुक्स, दिस इज़ द कलर ऑफ इट। इसमें ग्रे भी था और ब्राउन भी था, एंड दिस इज़ एंटी स्किड, सो दिस वन इज़ रियली वेरी नाइस। ऐसा ही आपको भी यूज़ करना चाहिए, जो कि ना बार बार अदरवाइज पैर फिसलता है व्हेन यू आर लाइक वाइपिंग योर फीट। सो दिस इज़ वेरी गुड। तो ये ऐसे 2 लिए हैं टू कीप आउटसाइड the 2 washrooms, and then we have 2 cushion covers also. This is like a every year ritual कि cushion cover लेना ही है। तो दिवाली के टाइम पे ये बहुत ही अच्छे लगते हैं। So this is 20 by 20 का cushion cover, and ये काफ़ी अच्छा ऐसे floral leaves ये सब इसमें बने हुए हैं, तो काफ़ी bright और अच्छा है। And one more that I got which is green in color, और ये काफ़ी tropical vibe देता है। So this one is this. It has got like tiger, and you can see ये भी again 20 by 20 है, and very nice, good for the cushions। अगर आपके थोड़े छोटे cushions भी हैं उसमें भी ये easily fit हो जाता है, and 20 is of course a bigger size। And this I don't remember the cost, but I will put the cost on the screen so you can have a look। And साथ में कुछ खाने के लिए भी लिया था। दिस इज़ लाइक द चिप्स दैट वी गॉट। ये है बीट रूट चिप्स, और इसमें हिमालयन सॉल्ट पड़ा है। दिस वॉज फॉर 80 रुपीज़ फॉर 25 grams। सो वी गॉट दिस टू ट्राई आउट। देन आई ऑल्सो गॉट दीज लंच बॉक्सेस। ये कांच के बॉक्सेस हैं, तो ये माइक्रोवेव भी हो जाएंगे, एंड ये लीक प्रूफ है, यू कैन सी। तो ये बहुत ही मुझे अच्छा लगा। एंड व्हेन यू नॉट कैरिंग अ लॉट ऑफ स्टफ, आपको छोटे छोटे बॉक्सेस चाहिए होते हैं ना, उसके लिए तो बेस्ट है। सो इट इज़ 559, बट आई थिंक ये थोड़े डिस्काउंट पे ही होगा बिकॉज एवरीथिंग वाज ऑन डिस्काउंट। तो ये बॉक्सेस लिए फॉर लंच। एंड देन आई ऑल्सो गॉट अ ब्यूटिफुल फ्रेम। दिस इज़ द फ्रेम, दिस इज़ हाउ इट लुक्स। इसमें ये पूरा ऐसे गोल्डन है, वेरी बेसिक, वेरी सिंपल, बट आई रियली लाइक इट, and the cost of it is 419 rupees। तो ये एक छोटा सा फ्रेम लिया है। and also ये बल्ब लिया। हम आप जब भी चाहते तो एक आध बल्ब तो ले ही आते हैं, बट दिस इज़ फॉर अ रीज़न। आई विल शो यू कि ये किसके लिए लिया है। ये ऐसे स्क्रू वाला जो होता है ना, यू जस्ट हैव लाइक जस्ट डू इट लाइक दिस, वो चक्री की तरह गोल गोल घूम के फिट हो जाता है। सो ये 40 वाट का बल्ब लिया है। एंड this is very good candles, okay, like tea light जो होते हैं, और ये बहुत ही long lasting होते हैं। If you see the size is pretty big, and these work really well overnight। तो जब दिवाली के टाइम पे आप इसे यूज़ करते हो, तो आप रात में अगर इसको जलाते हो तो फिर वो 8-9 घंटे तक चलता है। तो इसका एक बॉक्स हमने ये लिया है। What else? Okay, now this next one is these glasses। तो ये वाले glasses काफ़ी लोगों ने देखे होंगे। These are very good, और काफ़ी चले हुए भी हैं। So we had 2, तो हमने 2 और ले लिए। तो इसमें जब आप भी कुछ डालते हो तो इसमें थोड़ा ऐसा 1 इंच ऊपर से वो दिखता है, any liquid that you put, so it is very nice। तो ये 2 glasses लिए। इसका cost again it's not mentioned. Oh yeah, it's mentioned. It says 979, but I'm sure this was also on a little discount for sure। And then one bed sheet. This is like a basic very soft bed sheet that we got। इसमें कुछ भी ऐसा prints वगैरह नहीं है, बिल्कुल plain bed sheet है। And this is like a nice blush pink color, and size is also
very good. This is like a nice king size bed sheet. तो ये एक बेड शीट ली है, and also got these thing. I mean, this is like आप रेफ्रिजरेटर में अगर इसको लगा दे हो ना ये. So yeah, so this is like anti skid. तो इसमें आप कुछ भी रखते हो, you can put it in your cupboard wherever you want to. तो इसमें से वो फिसलता नहीं है, stays right there, you know. So it's very nice product. So we got 2 bundles of it. ये 279 का है. And the last product that we got is this box which is of light. तो ये एक वॉल लाइट जो होती है वो है, एंड वी ऑलरेडी हैड वन, और हमने एक और लिया बिकॉज ये दूसरे रूम के लिए हमें लेना था. सो ये ऐसे लग जाता है, एंड यू नो दिस इज़ हाउ इट लुक्स वाइल इट इज़ फिट ऑन द सीलिंग. तो आप ऐसे भी लगा सकते हो, यू कैन पुट इट लाइक दिस ऑल्सो एनी हाउ, बट वी पुट इट जनरली लाइक दिस. हमारे दूसरे रूम में ऐसे लगा है, तो इसको ऐसे आप खोल सकते हो और उसके बाद इसमें आप लाइट फिट करोगे. तो जो बल्ब मैंने आपको भी दिखाया था, वेयर इज दिस, या दिस वन, ये इसी के लिए है 40 वॉट का, एंड नॉट वेरी लाइक इन द आईज, काफ़ी सही है ये. So this is the look of it. Yeah, and last product that I have to show you is this box. ये काफ़ी स्पेशियस बॉक्स है. यू कैन सी दिस इज़ द डेप्थ एंड इट इज़ वेरी गुड. तो ये जनरली हम लोग ना कबर्ड में रखते हैं व्हेन वी हैव लाइक स्टोर अ लॉट ऑफ थिंग्स. तो सारा इसमें डंप कर दिया, एंड देन यू नो कि उसके ऊपर जो लिड मैंने आपको दिखाई थी, आई जस्ट शो इट टू यू, दिस इज़ द लिड. तो ये ऊपर से आप कवर कर सकते हो. तो ये काफ़ी अच्छा हो जाता है, एंड इट इज़ अ वेरी यूजफुल बॉक्स दैट इज़ देयर एट IKEA. तो आप ये ले सकते हो. ऐसे हमारे पास 5-6 बॉक्स हैं. वी जनरली कीप इट इन द ड्रॉर. तो ये था मेरा छोटा सा IKEA हॉल. दीज आर द प्रोडक्ट्स आर रियली वेरी गुड, हमेशा यूज़ में आते हैं. तो ये छोटी सी शॉपिंग मैंने की थी. आई होप आपको ये पसंद आई होगी, एंड इफ़ यू लाइक्ड इट, सो प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब. आई सी यू सून इन द नेक्स्ट वीडियो. बाय बाय.